हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। मैं आया हूँ दहलीज पे, अलाउपुर पे। ये देखिए आप, ये दहलीज है। बाइक बनती है। उसके गाड़ी में बैठ के काम कर रहा है क्या? हाँ, उसके अच्छे से लो जरा। भाई दुकान का नाम क्या है? ऐसे माटो। ऐसे मातो। हाँ, ऐसे माटो का। ऐसे मातो दुकान का नाम है। हाँ, अलाउपुर धोबी घाट। हलाव बोल धोबी घाट पे है। हाँ, किसी को बनवाने का रहेगा यहाँ पे आ यहाँ जाइए। पर हेड मैकेनिक है दाऊद। हाँ, हेड मैकेनिक दाऊद। हेड रखने दाऊद। हाँ, दाऊद इब्राहिम। अरे इब्राहिम मत बोला, दाऊद बोलो बस। दाऊद भाई। दाऊद भाई, हाँ। और उसका असिस्टेंट समझ ये खड़े हो ना, उसका भी लो फोटो ना। हाँ ना भाई। अंदर आ। अरे संभालने का नहीं, अपन वीडियो डालेंगे यूट्यूब पे। इधर आ, इधर कैमरे पे आ। फिर भाई ये